दोस्तों आज हमारे पास एक ई रिक्शा चार्जर ईस्टमैन का जिसका मॉडल नंबर है LA1860A60। तो ये 5 बैटरी वाला ई रिक्शा चार्जर है। तो 60 वोल्ट पत्ते हैं, 5 बैटरियाँ लगी हैं इसमें। तो कहने का मतलब ये हमारे पास आज रिपेयर होने आया था। तो इसमें एक कॉमन सा फॉल्ट आता है जब हम ई रिक्शा पे लगाते हैं चार्जर। तो देखो, जब हम ई रिक्शा पे चार्जर अटैच करेंगे, यहाँ हमारी जो क्लॉक में जो हमारी बनी हुई है डिस्प्ले में, यहाँ फॉल्ट लिखा आ जाता है। वो फॉल्ट लिखा होने के कारण हमारा फ़ैन भी नहीं चलता। तो इस केस में हमारा क्या फ़ॉल्ट आता है, इस वीडियो में सारा मैं आपको बताने लगा हूँ। होता क्या बेसिकली इस केस में हमारा बेसिकली चार्जर बिल्कुल ओके होता है। ये याद रखना, जब भी आपको फॉल्ट लिखा आए तो चार्जर इस केस में हमारा बिल्कुल ओके होगा। हमारे सप्लाई का सेक्शन भी ओके होगा, हमारा बेसिकली IGBT का सेक्शन भी ओके होगा, हमारा ड्राइव सेक्शन भी ओके होगा। सप्लाई का हमारा कंट्रोल बोर्ड जो कंट्रोलर है मेन, हमारा डिस्प्ले एक्शन सारा मतलब जो सेक्शन बने हुए हैं, हमारी ड्राइवर सेक्शन, कंट्रोलर सेक्शन, IGBT सेक्शन और हमारी सप्लाई का सेक्शन, हमारी आउटपुट सेक्शन, ये सारे सेक्शन इस केस में ठीक होते हैं। क्यों होता क्या है, जब हमारा जो सीज़न चेंज सर्दियों में ज़्यादातर क्या होता है, हम ऑटो का चार्जर में एक हमारा ड्राई होने के कारण, मौसम ड्राई होने के कारण या सर्दियों में यहाँ एक मॉइस्चर आ जाता है। आपने करना क्या, हमारे पास भी आज 2-3 चार्जर आए थे ऐसे ही केस में। आपने इसको अच्छी तरह पेट्रोल से वॉश कर देना, और जिसमें जो हमारा ड्राइव सेक्शन है वो कंट्रोल जो सेक्शन है, इसको आपने अच्छी तरह साफ़ करके पेट्रोल से या आपने एसीटोन से साफ़ करके इसको अच्छी तरह हीट कर देना। तो आपका ये बेसिकली फ़ॉल्ट है 101% निकल जाता है। तो हमारे पास भी ये फ़ॉल्ट आया था, वो हमने अभी निकाल दिया हुआ है। तो मेरा इस वीडियो में बताने का ये मतलब था कि आपके पास कभी ये फ़ॉल्ट आए तो बहुत आगे, मतलब यहाँ आगे जब चार्जर पे लगाओगे फ़ॉल्ट लिखा आए तो आपने बेसिकली इस ट्रिक को अपना के आप चार्जर ठीक कर सकते हो। क्योंकि ये जो ज़्यादातर जब मौसम चेंज होता है, इसमें ड्राइव सेक्शन में ज़्यादातर क्या होता है, सर्दियों में ओस जमने के कारण या चार्जर हमारे ज़्यादातर ये हमारा बेसिकली मॉइस्चर आने के कारण ये हमारा बेसिकली इसमें ये कॉमन सा फॉल्ट आया था। हमारा फ़ैन चलना भी बंद आ जाता है, कि फ़ॉल्ट लिखा आ जाता जब चार्जर लगाओगे। तो ये इस तरीके से आप चार्जर ठीक करोगे, जैसे मैंने आपको बताया कि पेट्रोल से अच्छी साफ़ करके इसको हीट या एसीटोन से साफ़ करके इसको अच्छा हीट करके साफ़ करके चलाना है, आपका ये फॉल्ट बेसिकली निकल जाता है। तो अभी हमारा फॉल्ट निकल चुका हुआ है। तो मेरा इस वीडियो में बताने का ये मतलब था। ओके, थैंक यू दोस्तों।